दोस्तों, यहाँ रूबल और उसके पापा घर से बाहर आते और देखते कि बाहर तो बहुत करारी धूप है। ये रूबल से छाता लगाने को कहते और छाता लगाकर जैसे ही बाहर निकलते तो इनका छाता ही जलने लगता और छाता छोड़कर अंदर भाग जाते तो देखते छाते का सिर्फ सांचा ही बचा है, बाकी जल गया। तो रूबल हंसने लगता है तो उसके पापा गुस्से से रूबल का हाथ बाहर धूप में निकाल देते और हाथ जल के खोइंटा हो जाता है और रूबल चिल्लाने लगता। तो उसके पापा भी देखते कि उनका भी हाथ जल गया, वह भी चिल्लाने लगते। और इधर सुनीता चाची खाना बनाने जा रही थी तो रूबल के पापा कहते खाना आज आग से नहीं बनेगा और फिर दोनों टेक्नोलॉजिया से कढ़ाई को बाहर रखते और उसमें टेक्नोलॉजिया से ही मछली डालते और मछली फ्राई हो जाती। दोस्तों, आपको आपके माँ बाप की कसम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।